आपको क्या लगता है जवान कितना वजन लेकर दौड़ रहा है? गले में टायर का वजन 30 केजी और हाथों में 35-35 केजी के 2 टायर, कुल मिला के 100 केजी और दौड़ 3 किलोमीटर। कमांडो बनना आसान नहीं है। यहाँ मौत को बार बार चेतावनी देनी होती है। कई बार स्पेशल कमांडो बनने के लिए जवान को ऐसी जगह छोड़ दिया जाता है जहाँ खाने पीने की चीजें दूर दूर तक नहीं मिलती है। पानी भी आपको बांस से निकाल कर पीना पड़ सकता है। जो जवान स्पेशल फोर्स में शामिल होने को हलवा समझता है, उन्हें ज्ञात होना चाहिए इनके सीने पर कई मैगजीन लगी होने के साथ हर वक्त हाथों में 800 से 900 गोलियां बरसाने वाली 2.5 से 5 केजी की मशीन गन भी होती है। स्पेशल फोर्स का जवान आम सैनिकों से बहुत ज्यादा एडवांस होता है। अगली वीडियो शाम 7 बजे देखिए।